الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقال تعالى فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون صدق الله العظيم. میرے محترم بھائی اور بزرگوں, جس موضوع پہ بات کرنی ہے اس سے پہلے میں کچھ تمہیدی بات کروں گا جو اس کو سمجھنے کے لیے بہت ہی اہم ہے اور ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان کو جب پیدا کیا تو بچہ ناواقف ہوتا ہے, اس کو علم نہیں ہوتا, نہ اپنے اچھے برے کو جانتا ہے, نہ اور کوئی حقیقت جانتا ہے. یہ ساری واضح بات ہے. اب یہ بچہ اس دنیا میں جا رہا ہے, ضرورتیں اس کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. اب یہ اس دنیا سے کیسے فائدہ اٹھائے, نفع حاصل کرے, اس کے لیے اللہ پاک نے انسان کو تین ذریعے دیے ہیں علم کے, اور ساری دنیا کا علم ان تین میں سمٹ جاتا ہے, اس سے باہر نہیں. ایک ذریعہ علم کا ہے حواس. انسان کو اللہ نے حس دیے, بہت سارا علم انسان اپنی حس کے ذریعے سے حاصل کرتا ہے. دیکھنے سے حاصل ہوا, آپ کے وجود کا علم مجھے حاصل ہو رہا ہے, میں دیکھ رہا ہوں, نظر آ رہا ہے, یہاں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ علم, یہ ایک علم ہے. یہ چیز فلاں رنگ کی ہے, یہ فلاں رنگ کی ہے, پنکھا چل رہا ہے, یہ علم حاصل ہوا دیکھنے سے. پھر کچھ علم انسان کو حاصل ہوتا ہے سننے سے. اب یہاں دیوار کے پیچھے سے کوئی بات کرے, میں نے دیکھا نہیں ہوں, لیکن آواز سنتے ہی یہ علم حاصل ہو جائے گا کہ پیچھے کوئی موجود ہے. اور بہت سارا علم انسان کو حاصل ہوتا ہے چھونے سے حاصل ہوتا ہے. اب میں نے اس کو چھوا, مجھے چھوتے ہی ایک علم حاصل ہوا کہ یہ کوئی سخت چیز ہے, اس کو چھوا جی یہ نرم چیز ہے. اور دیکھنے سے یہ چیز نہیں مجھے حاصل ہو سکتی, دیکھ یہ تو چلے معلوم ہے چیز, لیکن ایک ایسی چیز جس کا علم نہ ہو سختی اور نرمی کا, صرف دیکھنے سے نہیں حاصل ہوتا, نہ آدمی سننے سے حاصل ہوتا. پھر کچھ علم انسان کو حاصل ہوتا ہے چکھنے سے. ایک چیز رکھی ہوئی ہے سامنے پیالی کے اندر, آدمی کو نہیں پتا اس کا ذائقہ کیسا ہے, ایک تھوڑا سا چکھا, چکھتے ہی بہت سارا علم آ گیا, کھٹی ہے, میٹھی ہے, کڑوی ہے, نمکین ہے, یہ سارا علم چکھتے ہی زبان پہ رکھتے ہی حاصل ہوتا. اور بہت سارا علم انسان کو حاصل ہوتا ہے سونگھنے سے, خوشبو والی ہے, بدبو والی ہے, یہ علم انسان کو حاصل ہوتا ہے. ان سب کو حواس خمسہ کہتا, پانچ حصے اللہ پاک نے دی. تو علم کا ایک بہت بڑا ذریعہ کیا ہے؟ حس. اللہ نے کہا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, ہم نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹ سے پیدا کیا, تمہیں کچھ نہیں پتا, پھر ہم نے تم کو علم حاصل کرنے کے ذرائع دی. وجعل لکم السمع والابصار والابصار, ہم نے تمہیں کان دیے, تم سنتے ہو, بہت سارا علم حاصل کرتے, اور ہم نے تم کو آنکھیں دی, تم دیکھتے ہو, بہت ساری معلومات حاصل کرتے. یہ ان سب کو کہتے ہیں حواس خمسہ, پانچ حص. اور اس کو آپ یوں کہہ لیں کہ ان سے جو علم حاصل ہوتا ہے اس کو آپ یوں کہہ لیں مشاہداتی علم, مشاہدہ کیا. پھر کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا علم انسان کو ان پانچ چیزوں سے حاصل نہیں ہوتا, ان کا علم انسان کو عقل سے حاصل ہوتا ہے. آدمی غور کرتا ہے, فکر کرتا ہے, سوچتا ہے. اب یہ سب میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, آنکھ نے یہ تو بتا دیا کہ یہ موجود ہیں,
लेकिन इनके वालिदैन हैं नहीं हैं, आंख से नहीं देखा लेकिन अकल कहती है यकीनन है, हैं या थे, क्योंकि इंसान की तरतीब यही है कि इंसान का वजूद होता है, एक नस्ल चलती है। इंसान कोई दरख्तों पे नहीं लटका करता, जमीन से नहीं उगता, न यह बारिश से बरसता है। तो यकीनन एक सिलसिला अल्लाह ने चलाया है वालिदैन का। अकल ने कहा इनके वालिदैन भी हैं या थे। अब यह इल्म कहां से हुआ? न मैंने देखा वालिदैन को और न किसी चीज से हासिल हुआ, यह इल्म अकल ने बता दिया। और बाकी आप देख लें सारे उलूम, आज तो अकलियात का दौर है, नई नई इजादात हो रही हैं, तजर्बे होते हैं, सोचते हैं इसको उससे मिलाया, इसको उससे मिलाया, नए नए तजर्बे होते हैं, बहुत मालूमात अकल के जरिए हासिल हुए। दो जरिए हो गए, एक हवास और अकल, तीसरा एक और जरिया है, वो है वही, वो है वही। बहुत सारा इल्म हमको वही से हासिल होता है। मौत के बाद एक जिंदगी है, कब्र है, कब्र में जजा भी है, सजा भी है, कब्र में जन्नत की खिड़कियां भी खुलती हैं और कब्र में सांप और बिच्छू भी आते हैं, और कब्र तंग भी हो जाती है, दबा भी देती है, और कब्र इतना दबाती है कि पसलियां पसलियों में घुस जाती है, और यही कब्र यही कब्र वसी हो जाए तो ताहद्दे निगाह चली जाती। फिर उसके बाद मैदान हशर है, वो एक दिन आने वाला, उसमें जन्नत है, उसमें जहन्नम है। जन्नत अल्लाह का मेहमान खाना, उसमें बागें हैं, उसमें नहरें हैं, उसमें कसूर हैं, उसमें महल्लात हैं, उसमें बागात हैं, उसमें हूरे हैं, उसमें गिलमान हैं, उसमें फरिश्ते हैं। वो जन्नत अल्लाह की रहमत की जगह है। एक अल्लाह का जेल खाना है, वो जहन्नुम है, और जहन्नुम जेल खाना है, उसमें सांप है, बिच्छू है, उसमें सजा है, उसमें चीख और पुकार है, और उसके अंदर सजा है, अजाब है। ये कहां से आया? न हिस्से, न हमने किसी ने नहीं देखा ये मंजर, और न अकल से यह मालूम हो सकता है। अकल से कैसे पता चले? ये सारा इल्म जो है ये कहां से आया? वही से आया, वही के जरिए से। और वही कहां है? कुरान सारा वही है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस वो भी सारी वही है। अब ये जहन में रखिएगा, तो तीन जरिए हैं जो इंसान को इल्म हासिल होता है, एक हवास खमसा और एक अकल और तीसरा जरिया वही। इसको सब जानते हैं, और कोई दुनिया का इल्म इससे बाहर नहीं। आप कोई इल्म उठा लें, कोई इल्म उठा लें, या तो मुशाहदाती इल्म होगा, या हवास से हासिल होने वाला इल्म होगा, या अकल से हासिल होने वाला, या वही से, चौथा कोई इल्म नहीं हो सकता। एक बात। अगली बात, ये जो तीन जरियों से इल्म हासिल होता है, इनके एक मखसूस दायरा कार है, और हर जरिया अपने मखसूस दायरे में काम करता है, उससे आगे काम नहीं करता। मिसाल के तौर पर जो इंसान को अल्लाह ने हिस दी है, ये एक मखसूस दायरे में काम करती है, उसके आगे काम नहीं करती, उसके आगे अकल का काम शुरू होता है। जहां अकल काम शुरू करती है वहां हिस काम छोड़ देती है, और जहां हिस है वहां अकल नहीं है। तो अगली बात यह है, बहुत अहम अर्ज कर रहा हूं, कि इन तीनों के एक दायरा कार महदूद है, हर एक अपने दायरे कार में काम करता है। जहां इंसान की हिस काम करती है वहां अकल साथ नहीं देती, और जहां से अकल शुरू होती है वहां हिस साथ नहीं देती। इसको एक मिसाल से अल्लाह वाले, अल्लाह इल्म देते हैं, अल्लाह वाले लतीफों से भी इल्म निकाल लेते हैं और बातों से भी इल्म निकाल लेते हैं। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाकया बयान किया और उससे इस मिसाल को समझाया, इस बात को समझाया। उनका एक नाबीना थे, नाबीना हाफिज जी कहा करते थे उनको। तो बच्चों ने कहा उनसे, हाफिज जी आप खीर खाएंगे? हाफिज जी खीर खाएंगे? उन्होंने कहा बेटा मैं ना जानूं खीर कैसी होती। अब बच्चे थे, उनको इतनी गहराई वाली बातें नहीं पता थी कि एक इल्म हिस से दिया जाता है, एक अकल से दिया जाता है। तो बच्चे कहने लगे हाफिज जी खीर सफेद होती है? उन्होंने कहा बेटा मैं तो नाबीना हूं, मैं ना जानूं सफेद क्या चीज होती। बच्चे ने कहा हाफिज जी जैसे बगला होता है ना, बगला ऐसी ऐसा सफेद ऐसा होता है। उनका बेटा मैंने बगला वगला नहीं देखा कभी, बगला क्या होता है? तो उन्होंने कहा, एक बच्चे ने कहा क्या करें, एक बच्चे ने हाथ टेढ़ा किया और हाफिज जी का हाथ उस पर फेर दिया। हाफिज जी बगला ऐसा होता है, यूं हाथ फेर दिया। जैसे ही हाफिज जी ने हाथ फेरा, उन्होंने कहा बेटा मैं ना खाऊं ये तो बड़ी टेढ़ी है, हलक में फंस जाएगी। मैं ना खाऊं ये खीर, ये तो बड़ी टेढ़ी है, मैं ऐसे ही खाऊंगा तो हलक में फंस जाएगी। अल्लाह वालों ने कैसा, इससे कितनी अजीब देखने में लतीफा है।
उन्होंने कहा बस देखो बच्चे को गलती कहां से लगी, जो इल्म बच्चे को हिस के जरिए से देना चाहिए था वो इल्म बच्चा अकल से दे रहा है। और मैंने अर्ज किया कि जो जहां अकल काम करती है वहां हिस नहीं, जहां हिस काम करती है वहां अकल का काम नहीं है, हर एक का एक दायरा है। अब अगर बच्चा यूं करता न सफेद की वजाहत करता न बगले से बगले की मुशाबहत बताता और न हाथ टेढ़ा करता, ये सारा हिस है, बच्चा क्या करता, ये बच्चा ये अकलियात से समझाने के बजाय बच्चा जाता एक चमचा उठाता और जो है वो खीर मुंह में डाल देता, तो वो सब समझ जाते क्या इसका जायका, क्या इसकी लज्जत, खानी चाहिए नहीं खानी चाहिए। तो जो इल्म हिस के जरिए से देना था उसको अकल के जरिए से समझाने की कोशिश की, गलती हो गई, समझ में नहीं आया, इसलिए मसला हो गया। बस तो अब ये बात वाजे हो गई इस मिसाल से कि ये जो तीन जरिए हैं हर एक का एक मखसूस दायरा कार है, हर एक अपने उस दायरे कार में जो है काम देता है। अगर हम इधर से उधर होंगे तो फिर इल्म गलत हो जाएगा, बात समझ में नहीं आएगी। और खुलासा क्या निकला, खुलासा यह निकला कि जहां इंसान की हिस काम करती है वहां, जहां तक इंसान की हिस काम करती है वहां इंसान की अकल साथ नहीं देती, और जहां अकल का काम शुरू होता है वहां हिस साथ नहीं देती। आगे की बात बहुत अहम है, इंसान की अकल भी हर जगह काम नहीं देती, ये अकल सोच सोच के जहां खत्म होती है वहां से फिर वही की इब्तिदा होती, वही की इब्तिदा होती। तो पहला हिस, सबसे पहला जरिया जो है इल्म हासिल करने का हिस है, हवास, और वो खत्म हो जाए आगे अकल, और अकल खत्म हो जाए फिर वही की इब्तिदा होती। नतीजा ये निकला कि वही वो आला तरीन जरिया है इंसान के इल्म का, वो आला तरीन जरिया है इंसान के इल्म का कि जहां इंसान को अपनी जरूरियात और अपने सवालात का जवाब हिस और अकल से नहीं मिलेगा वहां वही रहनुमाई करे। इसकी एक और मिसाल मौलाना तकी उस्मानी साहब ने इसकी एक मिसाल लिखी है, एक आदमी के हाथ में पिस्तौल है, अब उसने जो है उसको देखा, देखते ही एक इल्म हासिल हो गया कि ये इस रंग की है, इसकी ये शक्ल है और ये ऐसी है, और उसका ट्रैगर दबाया तो एक गोली निकली, धमाका हुआ, सुनते पता चल गया कि अच्छा इससे कोई चीज निकलती है और उससे ऐसे धमाका होता है, और फिर उसकी नाल को सूंघा तो सूंघ के पता चल गया अच्छा ये बारूद किस्म की होती है और ये उसकी चीज होती है, ये इंसान। अच्छा ये देखें ये सारा इल्म किसने दे दिया, इंसान के हवास ने, देखने ने, सुनने ने, चखने और जो है सूंघने ने। www.quran.com इसको किसी ने बनाया या खुद बहुत बन गई है, तो देखने से ये नहीं पता चलेगा, अकल ये कहेगी कि भाई लोहे की चीज बनी हुई है, कोई चीज खुद बखुद नहीं बनती, इसको किसी ने इस शक्ल में ढाला है और इसके पीछे बड़े तजर्बे हैं और लोग बैठे हैं और ये एक तजर्बा हुआ है, अकल ने कहा कि इसको किसी ने बनाया है, ये इल्म कहां से आ गया, अकल से आ गया। अब अगली बात, इस पिस्तौल का हथियार का सही इस्तेमाल क्या है, गलत इस्तेमाल क्या है। अगर आप सिर्फ अकल से हासिल करना चाहेंगे तो रहनुमाई कामिल नहीं मिलेगी, अकल एक जगह जाके खत्म हो जाएगी। मिसाल के तौर पर अकल ये कह देगी ज्यादा से ज्यादा भाई बेगुनाह को नहीं मारना चाहिए, लेकिन इस पे सवाल पैदा होगा कि बेगुनाह कौन है और मुजरिम कौन है, और किस जुर्म पे मार सकते हैं किस जुर्म पे नहीं मार सकते। अब चले इसका जवाब भी अगर अकल दे दे तो अकले मुख्तलिफ हैं, किसी की अकल यूं कहेगी कि कातिल कतल ये एक ऐसा जुर्म है कि अगर किसी ने ये किया हो तो उसको मारा जा सकता है, अकल ये कह देगी किसी की अकल, लेकिन दूसरे अकल मुख्तलिफ हैं तो दूसरे की अकल ये भी कह सकती है कि भाई अगर कातिल ने किसी को मारा है और वाकई किसी की जिंदगी का सहारा छीना है, किसी की बीवी को बेवा और किसी के बच्चों को यतीम किया है, चलो ये अगर मारा जाने के काबिल है, तो दूसरी अकल ये भी तो कह सकती है कि भाई अगर तुम इस कातिल को मारोगे तो कातिल के मारने से मकतूल जिसको मारा है वो तो वापस आने से रहा, वो तो वापस आएगा नहीं, और बाकी एक नुकसान मजीद ये हो जाएगा कि ये कातिल इस इसकी बीवी बच्चे भी यतीम और बेवा हो जाएंगे। किसी की अकल ये भी तो कह सकती है, बात वाजे नहीं हुई कि कहां इस्तेमाल कर सकते हैं कहां नहीं। बस यही मिसाल, यहां जरूरत पड़ेगी वही की, वही बताएगी, और वही अल्लाह अकबर, वही अल्लाह का इल्म है। वही क्या है,
اللہ کا علم ہے. اللہ ہمیں قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے. اب خلاصہ جو نکلا یہ ذہن میں رکھنی ہے بات, پھر میں آگے چلتا ہوں. خلاصہ کیا نکلا؟ تین ذریعے ہیں علم کے, ایک حواس ہے, ایک عقل ہے, ایک وحی ہے. اور وحی اعلیٰ ترین, اعلیٰ ترین. اس میں کسی مسلمان کو شک ہو سکتا ہے؟ کوئی کہہ سکتا ہے کہ نہیں عقل اعلیٰ ترین ہے, وحی اس کے بعد ہے, یا حس اعلیٰ ترین؟ کوئی بھی نہیں کہے گا. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کوئی پڑھنے والا یہ نہیں کہہ سکتا. تو ہم سب دنیا کے سو, اس میں دو رائے ہو ہی نہیں سکتی, سب متفق ہیں وہی انسان کے پاس وہ اعلیٰ ترین ذریعہ علم ہے جس کے ذریعے انسان کو وہاں کی رہنمائی ملتی ہے جہاں عقل بھی جواب دے دیتی ہے, جہاں حس بھی جواب دیتی ہے. یہی بات ہے, اس میں آپ میں سے بھی کسی کو اختلاف نہیں ہو. بس یہ میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں آج. اس پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے, جب ہم اتنی بات پہ متفق ہیں کہ وہی اعلیٰ ترین ذریعہ ہے اور عقل نیچے کا ذریعہ ہے, حس نیچے کا ذریعہ ہے. اچھا آپ لوگ جو جتنی کتابیں ہیں پڑھتے ہیں اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹی میں, آگے چلے جائیں, اعلیٰ تعلیم کے لیے چلے جاتے ہیں, یہ جو یہ کس ضمن میں آتی ہیں؟ یا تو عقل والے علوم میں آئیں گے نا, یا وہی میں تو نہیں آتی. یہ کس میں آئیں گی؟ عقل والے علوم. جتنی آپ کوئی کتاب اٹھائیں, ڈاکٹری کر رہا ہو, کوئی انجینئرنگ ہو, کوئی معاشیات ہو, اکنامکس میں ہو, کسی میں بھی ہو, کوئی بھی اٹھائے گا, آپ کوئی کتاب اٹھائیں گے انسان کی لکھی ہوگی, اس کے تجربے, کسی پروفیسر سائنسدان, کچھ بھی لے لیں, آخر وہ انسان ہے, اس نے اپنی عقل استعمال کی. تو آپ زندگی لگ جاتی ہے ایک کیا پڑھنے میں, عقل والا علم حاصل کرنے میں یا حس والا علم حاصل کرنے میں. اور وحی والا علم کہاں ہے؟ میں نے عرض کیا قرآن میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں, یہ وحی والا علم. اچھا اب عجیب بات ہے, جب اتنی بات پہ ساری مسلمان متفق ہیں کہ وہی اعلیٰ ترین ذریعہ علم ہے, عقل اس کے بعد ہے اور حس اس کے بعد ہے, تو ہونا کیا چاہیے تھا؟ جو اعلیٰ ذریعہ ہے اس کو زیادہ حاصل کرتے, جو اعلیٰ ذریعہ ہے اور اعلیٰ علم ہے اس کو تو زیادہ حاصل کرتے, اعلیٰ علم والوں کی زیادہ مانگ ہوتی اور ان کی زیادہ عزت ہوتی, ان کی زیادہ قدر ہوتی, ان کی زیادہ عظمت ہوتی. اور اجی ایک اگلی بات بہت اہم عرض کروں کہ اعلیٰ اور ادنا کے اندر جب ٹکراؤ ہوتا ہے تو آپ سب جانتے ہیں کیا کیا جاتا ہے, ادنا کو چھوڑ دیتے ہیں, اعلیٰ کو لے لیتے ہیں. یہ تو دنیا کے اندر ہے, دو ملازمتیں مل رہی ہیں, ایک جو ہے 10,000 دیں گے, ایک جو ہے 80,000 دیں گے. بھائی اعلیٰ ادنا کے, اعلیٰ لے لو, ادنا کو چھوڑ دو. باپ بیٹا ہے, ایک طرف دوست بلا رہا ہے, ایک طرف باپ بلا رہا ہے. باپ نے کہا, ایک ہی وقت کے اندر باپ بھی بلا رہا ہے, اسی وقت کے اندر بیٹا بھی بلا رہا ہے, اور بیٹے کو دوست بھی بلا رہا ہے. اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے بھائی, دوست کی بات میں سنی جائے گی, باپ کے سامنے دوست کی نہیں چلے گی. یہ تو بات واضح ہے. تو اتنا واضح نتیجہ اس میں نکلتا ہے کہ جب وحی والے علم کی اور عقل والے علم کا اگر ٹکراؤ آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ عقل والے علم کو ایک طرف اور وحی والے علم سینے سے لگانا چاہیے. اور وحی کا علم کس کا ہے؟ انما انزل بعلم اللہ. وحی انما انزل بعلم اللہ کا علم. اور عجیب بات, اللہ کا علم کیا ہے؟ کاش کہ ہم پڑھتے, اللہ نے سارے قرآن میں اپنے علم کا تعارف کرایا ہے, اپنے علم سے متاثر کیا ہے. ہم سائنسدان آئنسٹائن سے متاثر ہو گئے, فلاں سے متاثر ہو گئے, اللہ کے علم سے کوئی متاثر؟ یعلم سرکم وجہرکم, تمہارے اندر کے بھیدوں کو جانتا ہوں میں, جو زور سے بولو تو جانتا ہوں, آہستہ بولو تو جانتا ہوں. اللہ کا علم ایسا کامل, سمندر, فضا, ہوا, دریا, آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک ایک ایک ذرے اور پتھر کا, ایک ایک چیز کا علم اللہ پاک کو ہے. اتما تسقط من ورقۃ الا یعلمها ولا حبۃ فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی, کیا خشک اور تر ایک پتہ صرف. یعنی آپ جب اللہ کو اتنا علم ہے, ایک درخت ہے, آپ کے گھر میں بھی اگر درخت ہونا, ساری زندگی ہمیں نہیں پتا چلتا اس میں کتنے پتے ہیں, اور پھر اس علاقے میں کتنے ہیں, اس شہر میں کتنے ہیں, اور اس ملک میں کتنے ہیں. اور اللہ کا علم اس ملک میں نہیں, ساری دنیا میں, جنگل میں ہوں, شہروں میں ہوں, گلیوں میں ہوں, دیہاتوں میں ہوں, گھروں میں ہوں, آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے قیامت تک جتنے درخت اگے ہیں ان پہ جتنے پتے ہیں, جتنے ہرے ہیں, جتنے خشک ہیں اور تر ہیں, جتنے گر کے ٹوٹ چکے ہیں, جو ٹوٹیں گے آئندہ, ٹوٹ کے کہاں گئے, کس بکری نے کھایا, پھر کیا بنا, اس سے کیا ہو, یہ سب اللہ کے علم. جس رب کا علم ایسا ہو, وہ جب کوئی بات کہے گا اس میں کتنا وزن ہوگا, وہ جب کوئی نظام دے گا اس میں کتنا وزن ہوگا. تو
तो अल्लाह का इल्म, वही का इल्म, हम देख गौर नहीं कर रहे कि ये इल्म कहां से आया। और फिर कैसा कैसा इल्म कि अंधेरे में, अंधेरे में चलने वाली जो है बारीक चूंटी हो, उसकी नसों के अंदर बहने वाला खून, रग में चलने वाला दौड़ने वाला खून, उसको भी सुन रहे हैं। जर्रे का इल्म, कतरे का इल्म, कोई चीज अल्लाह से मख्फी है ही नहीं। फिर आप ले लें डॉक्टरी और तिब के ऊपर जो कुछ आज तक लिखा गया और कयामत तक लिखा जाएगा अल्लाह के इल्म में, जितनी दुनिया तरक, इंजीनियरिंग पे जो लिखा गया, कोई किताब, लाइब्रेरियां, सारी दुनिया की लाइब्रेरियां उठाएं, सारी दुनिया की लाइब्रेरी में जो कुछ लिखा गया अल्लाह के इल्म में, कैसा इल्म। और आखिर कयामत कायम होने तक जितनी तहकीकात होंगी, रिसर्च होंगी, और जो कुछ किसी के जहन में आएगा अल्लाह के इल्म में, ऐसी अलीम जात, ऐसी अलीम। और इंसान का इल्म कितना नाकिस है, भूल चूक इंसान के साथ लगी हुई, बड़े से बड़ा वो भूल जाता, भूल चूक इंसान के साथ लगी। आप मुझे कहेंगे कि आपने जो ये बोला है अभी नहीं उसी तरीके से दोहराओ, मैं नहीं दोहरा सकता। अल्लाह के, अल्लाह को सिर्फ ये नहीं कि जो मैंने अभी बोला है, मैं जब से बोलना मैंने शुरू किया आज तक जो कुछ बोला, जहां बोला, जो जोर से बोला, जो आहिस्ता बोला, थोड़ा बोला, ज्यादा बोला, सही बोला, गलत बोला, मैंने कौन सा लफ्ज इस्तेमाल किया, कौन सा हर्फ इस्तेमाल किया, क्या पहले इस्तेमाल किया, क्या बाद में इस्तेमाल किया, सब अल्लाह के इल्म। और सिर्फ मेरा नहीं, आप सब ने जो बोला अल्लाह के इल्म में, और कयामत तक जितने इंसान हैं आएंगे, जो बोल चुके, जो बोल रहे हैं, अल्लाह के इल्म में। क्या इल्म है उस रब का। अब ये जहन में रखकर अब चलिए आगे। एक तरफ हम कहते हैं कि वही आला जरिया इल्म है, क्यों, वो अल्लाह की तरफ से आता है। और अल्लाह भूल चूक, माखाना रब्बू का नसीया, भूल से पाक, चूक से पाक, गलती से पाक, गफलत से पाक, अल्लाह से भूल चूक नहीं होती। इसलिए अकीदे का मसला अल्लाह को बदा नहीं होता। हमारे यहां जो कोई काम कर दिया उसके बाद कहते हैं ओहो यूं करना चाहिए था, अल्लाह भूल चूक से पाक, गफलत से पाक। और इंसान की अकल कितनी नाकिस है, कितनी नाकिस है इंसान की अकल। बड़े बड़े ऐसे गुजरे, सुबह का खाया शाम को याद नहीं, शाम को खाया सुबह याद नहीं, ये मोटी मोटी बातें याद नहीं, भूल जाती। तो हम सारी जिंदगी उनके इल्म पे लगे रहते हैं जिसके साथ भूल भी लगी हुई है, चूक भी लगी हुई है। और अजीब बात मैं अर्ज करूं, ये जो लिखने वाले हैं कोई ये नहीं कह सकता कि ये मेरे मोहसिन हैं। उन्होंने एक चीज है उनकी तहकीक में आई, किसी को नफा होता है नफा हो, किसी को नुकसान होता हो उनको कोई गम है, किसी को कोई गम नहीं, किसी साइंसदान को कोई गम नहीं, एटम बम बनाओ, फला बनाओ, किसी को नफा हो किसी को नुकसान हो, हम उनको क्या गम। लेकिन कोई ये कह सकता है कि अल्लाह ने ऐसा इल्म दिया जिसमें किसी एक का भी नुकसान है, कोई कह सकता, एक का भी किसी का नुकसान है, कोई भी नहीं कह सकता। क्यों, वो हमारा खालिक है, हम मखलूक, वो हमारा रब है, हम उसके बंदे हैं, उसको हमसे मां से ज्यादा मोहब्बत है। कोई साइंसदान, कोई लिखने वाला ये नहीं कि उसको हमसे मोहब्बत थी, उसने ऐसा इल्म दिया, लेकिन हमारा रब, उसको हमसे मोहब्बत है, वो हमें कामयाब देखना चाहता है। तो इल्म भी इतना कामिल, फिर उसको हमसे मोहब्बत भी है, 100% हमारे नफे की बातें हमें पता है। दुनिया में कोई मुसलमान कह सकता है कुरान की किसी एक सतर में ऐसी बात है जो मेरे नुकसान की है, अपने ईमान की खैर मनानी पड़ेगी। तो वही का इल्म, अल्लाह का इल्म, कामिल इल्म और कामिल रहनुमाई और सरासर नफे वाला। और अकल वाला इल्म कोई नहीं कह सकता कि कामिल है। अच्छा, कामिल होता तो फिर टकराव क्यों होता, 100 साल पहले की तहकीक कुछ होती है उसके बाद कहते हैं सब बेवकूफ थे वो, आज की जदीद तहकीक ने तो ये साबित किया। आज हम बहुत चौड़े हो रहे हैं कि जी हम तो यहां पहुंचे, वहां पहुंचे और यहां पहुंचे, 100 साल बाद वाले आएंगे कि ये बेवकूफ थे, ये इतने पे खुश हो गए, इनको क्या पता अब तो हम वहां पहुंचे। अकल मुख्तलिफ है, टकराव होता रहेगा। कोई भी आप जो है ना, एक सदी का इल्म भी आप किसी तिब में ले लें, डॉक्टरी में ले लें, जमीन में ले लें, आसमान में ले लें, फलकियात में ले लें, जिस इल्म को उठाएंगे इख्तलाफ मिलेगा। एक खुदा का इल्म, वही का इल्म ऐसा है, क्योंकि अल्लाह अजल से अबद तक, कयामत तक अल्लाह को सब इल्म, उस इल्म में कोई इख्तलाफ नहीं है, किसी का नुकसान नहीं है और कोई उसको गलत साबित नहीं कर सकता। कयामत तक कर लो जितनी तहकीकें करनी। अब मेरे भाई, अब मैं बहुत अहम बात अर्ज कर रहा हूं, ये सारी बातें हैं, हम सब इसमें कोई मुसलमान दो राय रखता ही नहीं, लेकिन सवाल यह है कि इस पर भी हम मुत्तफिक हैं, होना क्या चाहिए। अब आला को लेना चाहिए, अदना को छोड़ना चाहिए, आला में ज्यादा लगना चाहिए, अदना में कम लगना चाहिए, आला और अदना का टकराव हो जाए तो आला को ले लेना चाहिए, अदना को छोड़ देना चाहिए,
روزانہ سینکڑوں مرتبہ عقل کا علم وحی کے علم سے ٹکراتا ہے اور ہم وحی کے علم کو لات مار دیتے ہیں, عقل والے کو اپناتے ہیں. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سوچنا ہے. اب میں مثالیں عرض کروں. قرآن میں یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, سود پہ جو تجارت ہوگی اللہ اس کو برباد کریں گے, سود کے مال کو اللہ ضائع کریں گے اور صدقے کے مال کو اللہ بڑھائیں گے. اب دیکھیے عجیب بات, آپ نے دیکھا سود کا جو مال ہے اللہ کہیں گے یہ برباد ہو گیا, ختم ہو گیا, ناکام ہو گیا, صدقے کے مال کو اللہ کہہ رہے ہیں بڑھ گیا. اب حالانکہ میں آپ سے کہوں کہ آپ کی جیب میں 100 روپے تھے, آپ نے اس میں سے 10 روپے نکال دیے, تو یہ بڑھ گئے یا گھٹ گئے؟ کتنے ہو گئے؟ 90 ہو گئے. مشاہدے کے علم نے, آنکھ نے کیا بتایا کہ کم ہو گئے, اور وہی کا علم کیا کہہ رہا ہے؟ بڑھ گئے. آپ کے اوپر زکات تھی, آپ نے زکات دی, صدقہ ہے یہ. تو دنیا کا علم کہہ رہا ہے نہیں نہیں یہ بڑے ڈرے, یہ کیا کریں, کم ہو گیا. اور وہی کا علم کیا, آنکھ کیا بتا رہی ہے؟ کم ہو گیا. وہی کا علم کیا بتا رہا ہے؟ نہیں, بچ گیا, بڑھ گیا. اب مجھے بتائیے, ایک طرف تو ہم کہتے ہیں کہ جب ٹکراؤ آئے گا تو اعلیٰ کو لیں گے ادنا کو چھوڑ دیں گے, پھر کیوں سود پہ کاروبار چل رہا ہے؟ وہی والے علم کو کیوں روز لات ماری جا رہی ہے؟ اور صدقے, اور مجھے بتائیے آج اتنی, یعنی ابھی بتا رہے تھے کہ بھائی اتنی جگہ خودکشیاں ہو رہی ہیں, کیوں مسلمان زکات پہ نہیں آ رہے؟ اگر سارے مسلمان اپنی زکات نکال دیں, زکات نکال دیں اس بات پر کہ وہی کے علم نے ہمیں بتایا ہے کہ زکات سے مال محفوظ ہوگا, صدقے سے مال بڑھے گا. آنکھ کے علم کو چھوڑو, عقل کے علم کو چھوڑو, وہی کے علم کو لو, اللہ کا علم ہے. کیونکہ ہم یہی کہہ رہے ہیں جب اعلیٰ اور ادنا کا ٹکراؤ ہوگا اعلیٰ کو لیں گے ادنا کو پھینک دیں گے. پھر کیا وجہ ہے؟ مسلمان ہی تو کر رہے ہیں, زکات کیوں نہیں نکل رہی اور صدقہ کیوں نہیں ہو رہا؟ تو دیکھیں ٹکراؤ آیا, ہم نے کیا کیا, عقل والے علم کو سینے سے لگایا, وہی والے علم کو چھوڑ دیا. قرآن نے کہا, اللہ اکبر, شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو کہا, ایسا جملہ ہے ہر تاجر کو اپنے سامنے یوں لکھ کے لگا لیا, بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین, بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. اس کا میں مفہوم عرض کروں, خلاصہ اگر اس کا نکالیں, حلال کی قلیل بچت حرام کی کثرت سے بہتر ہے. حلال کی قلیل بچت, تھوڑی بچت حرام کی کثرت سے بہتر. وہی کا علم کیا کہہ رہا ہے؟ دیکھو برکت پہ جانا, کثرت پہ مت جانا, برکت پہ جانا وہی کا علم ہے. کیوں؟ خیر لکم, تمہارے لیے بہتر ہے, کثرت میں بہتری نہیں ہے تمہارے لیے. روز ہر تاجر سے ٹکراؤ ہو رہا ہے. اب مجھے بتائیں دنیا کا ہر تاجر, کوئی تاجر ایسا ہے جو کثرت نہیں چاہ رہا؟ یہ کثرت ہی کی تو ایک دوڑ لگی ہوئی ہے, کثرت, حل میں مزید, الحاکم التکاثر, بڑھا لوں بڑھا لوں. ابھی ایک کوٹھی ہے دو, ابھی جو ہے ایک کاروبار ہے دو, ابھی ایک ملازمت ہے اور دو اور چار, بڑھاؤں بڑھاؤں. ساری دنیا جو لگی ہوئی ہے کس پہ لگی ہوئی ہے؟ کثرت پہ. اور وہی کا علم کیا کہہ رہا ہے؟ کثرت پہ مت جانا, تم برکت کو دیکھنا اور تھوڑا دیکھنا, تھوڑا حلال ملے, بس حلال ملے. حلال میں زیادہ ملتا ہے, حلال میں تھوڑا ملتا. روز ہر تاجر کا امتحان ہو رہا ہے, ایک طرف وہی کا علم آتا ہے, ایک طرف عقل کا علم آتا ہے. اب دکان پہ بیٹھا ہے اور ایک طرف تھوڑا سا ایک جھوٹ بول دوں لاکھوں کا نفع ہے, کیا ہوگا؟ کثرت ہی تو آئے گی نا, لیکن حلال رہے گا. اب کیا ہوا, کیا کیا؟ وہی کی, یہ جو وہی کا علم, یہ آیت تھی, اس کو ٹھکرا دیا. ہر دکان پہ یہ ہو رہا ہے, ہر فیکٹری میں یہ ہو رہا ہے. اور اپنے مشاہدے کے علم کو لے لیا. مشاہدے کا علم کیا ہے یار, ایسے اتنا لاکھ کیسے چھوڑ دوں, ایسے کروڑوں کیسے چھوڑ دوں؟ تو مشاہدے کے علم کو لے لیا اور وہی کے علم کو لات مار دی. قرآن نے کہا, ما نقص قوم, حدیث میں ہے, ما نقص قوم المکیال والمیدان الا قطع عنهم, جو قوم ناپ تول میں کمی کرے گی, حضور نے فرمایا ان کا رزق کاٹ دیا جائے گا. رزق کہاں سے آتا ہے؟ وَفِ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ, آسمانوں سے فیصلے ہوتے ہیں. تم زمینوں میں ہاتھ پیر مارتے رہو, اگر آسمان کا فیصلہ نہیں, اللہ کی قسم ایک روپیہ نہیں ملے گا, ایک روپیہ نہیں ملے گا اگر آسمان کا فیصلہ نہیں ہوا. اور دنیا دیکھتی ہے, ایک لاکھ ہاتھ مارتا ہے کچھ نہیں پاتا, اور ایک بن گھر بیٹھے جو ہے کھاتا ہے. کیا پتا چلا؟ یہ اسباب, لاکھ سارے دنیا کے اسباب جمع کر لو,
फैसला ऊपर से होगा, यबसुतु रिज़्क लिमन यशाउ व यक़दिर, जिसके लिए चाहूंगा बढ़ा दूंगा, जिसके चाहूंगा तंग कर दूंगा। लेकिन क्या हुआ, अब हदीस में है कि रोजी काट दी जाएगी, अब ऊपर से सिलसिला मुनक़ते होगी, अब करते रहो ऊपर से, ये पीछे से तार कट जाए और मैं लाख यहां पे कोशिश करता रहूं, सब कहेंगे बेवकूफी है। तो ऊपर से रिज़्क का सिलसिला काट दिया खयानत करके, धोखा देके, अब दो एक से दो दुकान बढ़ा के हम ये समझें कि हमारे रिज़्क में बढ़ जाए। वही का इल्म कह रहा है नहीं बढ़ा सकते, नहीं बढ़ा सकते। अच्छा आगे चलिए, रोजाना मस्जिद से आवाज आती है अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह सबसे बड़े हैं। क्या मतलब, जहां जहां तुम मशगूल हो सब छोटा, दुकान तुम्हारी छोटी, मुलाजिमत तुम्हारी छोटी, कारोबार तुम्हारा छोटा, जिस जिस चीज में तुम मशगूल हो सब छोटे, अल्लाह बड़े हैं। और बड़े की मान लेने में कामयाबी है, लिहाजा हय्या अलस्सलाह, आओ बड़े की बात मानो, आ जाओ नमाज की तरफ, आओ अल्लाह के आगे झुको। भाई ने अभी कहा अल्लाह के आगे झुको, अल्लाह के आगे झुको, अल्लाह के आगे झुको, क्या होगा, हय्या अलल फलाह, कामयाब हो जाओगे, कामयाब हो जाओगे। अल्लाह हर मस्जिद से ये आवाज दे रहा। अच्छा ये अजान क्या है, वही का इल्म है, अजान किसी आदमी की इजाद तो नहीं है, वही का इल्म है। अब वही का इल्म है, अब टकराव पैदा हो गया, दुकान पे बैठे हैं, लाखों का कारोबार चल रहा है और तलबा जो है इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं और बहुत जो है क्लास है, बड़ी फीसें भरी हैं और जो है क्लास चल रही है, अगर क्लास छोड़ते हैं तो बात समझ में नहीं आती, बात समझ में नहीं आती, इम्तिहान में पास नहीं होंगे, इम्तिहान में पास नहीं होंगे तो फिर डिग्री पे रोजी कैसे मिलेगी, आगे डिग्री नहीं होगी। अब वही के इल्म का टकराव आ गया, अकल के इल्म के साथ, मुशाहदे के इल्म के साथ। वही हर मस्जिद से अल्लाह ने यह आवाज लगाई, कामयाब होना चाहते हो तो छोड़ दो सब, आओ इधर, कामयाबी यहां रखी। वही का इल्म, और मुशाहदे का इल्म क्या कहता है, मुशाहदे का इल्म कहता है मैं तो पढ़ाई में लगा हुआ हूं, मैं तो ये पढ़ रहा हूं, अगर मैं चला गया, मैं तो दुकान पे हूं, ये देखें अगर पांच वक्त में मैंने, मैं मुसलमान कहता है पांच वक्त में दुकान बंद कर दूं तो हो गई मेरी दुकान, चल चुकी मेरी दुकान, ये क्या बात, क्या मतलब। जबान से तो ये कह रहा है कि वही का इल्म आला है, लेकिन अपनी अकल अपने दिल इसका ये कह रहा है कि नहीं, वहां मस्जिद से झूठ बोला जा रहा है, कामयाबी तो यहां है। अमलन ये बता रहा है कि मस्जिद से झूठी बात भेजी जा रही है, वो इल्म गलत है, वो झूठ बोला जा रहा है सब। हय्या अलल फलाह, कामयाबी वहां नहीं है, कामयाबी यहां है, कारोबार में कामयाबी है, मैं कैसे जाऊं यहां से। अब देखिए टकराव आया नहीं आया, ऐन नमाज के वक्त में नौजवान क्रिकेट खेल रहे होते हैं, अब वो ये क्या, हय्या अलल फलाह, लोगों कामयाबी इधर है, वो नौजवान समझे कामयाबी तो ये है, मजे तो यहां आ रहे हैं। जबान से कुछ भी कहें, दिल ने अमल ने बताया कि नहीं मस्जिद से सब झूठ बोला जा रहा है, क्या किया हमने। अब मैं जो आपको यह अर्ज कर रहा हूं, देखिए वही के इल्म को क्या किया, यहां पे जाके ठुकरा दिया, मुशाहिदे को ले लिया, पैसे आ रहे हैं, देखा दुकान पे बैठे हुए नहीं, ऐन अजान के वक्त ही जो है ना खूब आ रहा है। अच्छा ये आजमाइश की जगह है, बनी इसराइल थे ना, अल्लाह ने कहा हफ्ते के दिन शिकार नहीं करना, हफ्ते के दिन ही मछलियां आती थी, तो ये जो कारोबारी मछलियां ना, ये मछलियां भी उसी वक्त आएंगी जब अजान होगा, अजान हो रही होगी हय्या अलल फलाह, अब मछलियां खूब आ रही होंगी, अब देखा जाएगा कि ये जो है ना ये किस पे चलता है, ये वही वाला है, ये हुजूर वाले इल्म वाला है या ये कच्चा है। उनका हाल ये था, उन्होंने ये बहाने हीले बहाने किए, बंदर और खिंजीर बना दिए गए, ये तो हुजूर की दुआ से हम बचे हैं, हुजूर की दुआ से हम बचे हैं, अल्लाह मेरी उम्मत पे ऐसा उमूमी अजाब ना आए, हुजूर की दुआ से बचे। वरना कितनी, अगर एक लम्हे के लिए सोचें कितनी जबरदस्त बगावत है, हर मस्जिद से आवाजें छोड़ दो, बंद कर दो दुकानें, और इधर से सारे कारोबार चल रहे हो, मर्द भी मुनहमिक औरतें भी मुनहमिक, किसी को एहसास नहीं कि क्या मैं हम क्या कर रहे हैं। इतनी बड़ी बगावत, जिस रब की जमीन पे चल रहे हैं, जिसकी फिजाओं में सांस ले रहे हैं, वो जिस रब के देखने से देख रहे हैं, जिस रब की जो है दी हुई नेमतें इस्तेमाल कर रहे हैं, इतनी बड़ी बगावत। हदीस में वला फशज ज़िना फी क़ौमिन इल्ला कसुरा फीहिमुल मौत, जिस कौम में जिना की कसरत होती है उस कौम में मौत की कसरत होती है। दो राय होनी नहीं चाहिए, हमें तो एक बात बोलनी चाहिए, जी ये हो गया, जी बम फट रहे हैं, जी फलां अमेरिका करा रहा है, जी फलां करा रहा है, अरे कभी ये भी तो पूछ लो वही का इल्म क्या कह रहा है, कभी वो तजजिया भी तो सामने आए, वो तबसरा भी तो सामने आए। वही का इल्म कह रहा है कि जब बेहयाई बढ़ेगी तो मौत की कसरत होगी, सबब कुछ भी नजर आए।
सब न, कुछ भी नजर आए हम तो। एक बात तो यह है कि एक तरफ हमने कहा आला वो है, दूसरी तरफ जब हम टकराव आता है तो आला को क्यों नहीं लेते, इसका मतलब है कि सिर्फ जबान से कहा, दिल में बात नहीं उतरी। दूसरी बात, एक तरफ हमने कहा कि वही का इल्म आला है क्योंकि अल्लाह का इल्म है, दूसरे इल्म थोड़े हैं छोटे हैं, तो भाई फिर आला में मशगूल होना चाहिए ना। अब आला अदना को देखें तो अल्लाह अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, शर्म आ जाए हमें कि हम क्या कर रहे हैं। भाई आला में ज्यादा लगना चाहिए, अदना में कम लगना चाहिए, या लगना ही नहीं चाहिए। अच्छा भाई माशाल्लाह दुनियावी तालीम आपने कितनी हासिल की, आपने मैट्रिक कर लिया, 10 साल आपने लगा दिए बस करें। अरे भाई क्या बात कर रहे हो मौलवी साहब, मैट्रिक को कौन पूछता है। अच्छा भाई एमबीए कर लिया अब बस कर लो, सीए कर लिया अब बस कर लो, नहीं आला तालीम के लिए अब वहां जाना। अरे भाई आप तो कह रहे थे कि ये अकल छोटा जरिया है और वही बड़ा जरिया है, आपने इस पे सारी जिंदगी लगा ली, अच्छा उधर कितना आपने हासिल किया। माशाल्लाह कुरान तो सब तर्जुमा आता होगा आपको और मसाइल से सब वाकफियत होगी आपको, और अल्लाह की वही की जो जबान है अरबी वो भी आपको आती होगी। नहीं नहीं वो तो नहीं आती जी, खुतबा समझ जाते होंगे आप, अत्तहियात समझ जाते होंगे, दुआए कुनूत समझ जाते होंगे आप, आप नमाज में खड़े होते होंगे इंशाल्लाह, वही वाला इल्म अल्लाह आपसे क्या कह रहे हैं आपको सब समझ में आता। नहीं जी हमें तो डॉन अखबार समझ में आता है, सारी जिंदगी लग। अच्छा जी आपने कुरान माशाल्लाह पढ़ा है तो तजवीद से पढ़ा होगा, कितना वक्त दिया आपने स्कूल में, कितना वक्त दिया जी, सुबह जाते थे कितने घंटे लगा, कितने घंटे स्कूल वाले लगा हैं, 7 घंटे, और उसके बाद ट्यूशन के अलग और होमवर्क घर का वो अलग जमा कर लें आप। अच्छा जी कुरान भी माशाल्लाह आपने पढ़ा जी, कारी साहब आते हैं वो असर के वक्त आते हैं 15 मिनट, वो हमें खेलना भी होता है उसके बाद ट्यूशन भी जाना होता है। अच्छा आप तो कह रहे थे कि वही आला इल्म है और अकल वाला इल्म थोड़ा, ये क्या जुल्म है, ये क्या जुल्म है। अच्छा फिर आप जो स्कूल में बच्चे को मोंटेसरी का बच्चा अभी बोलना भी नहीं जानता उसके लिए भी चक्कर लगाए जाते हैं कि भाई अब बच्चे को स्कूल में दाखिल करना है, मैयारी स्कूल में दाखिल करना है जी, अब वेटिंग लिस्टों में नाम लिखवाया जाए या कहा जाए, मैयारी एक वो सवाल, भाई वो बच्चा बेचारा कितना जुल्म है, क्या मैयार बनाएंगे आप इसका। अच्छा जी आपने जिस वक्त कारी साहब को रखा था तो आपने वो भी मैयार देख लिया था कि ये तजवीद मेरा बच्चा ऐसा कुरान पढ़े जैसे अल्लाह को पसंद आ जाए, मेरा बच्चा ऐसा अल्लाह का कलाम पढ़े जैसे अल्लाह को पसंद आ जाए। नहीं जी वो फलम बस पूछा था, भाई आपके जो कारी आते हैं वो हमारे अभी भेज दिया करें। मेरे भाइयों हमारा अमल बताएगा कि हमने हुजूर वाले इल्म को लात मारी, हुजूर वाले इल्म को, फिर हम गैरों से शिकवा करें कि गैर तौहीन कर रहे हैं, हर रोज हमारे हर घर में अल्लाह के कलाम की तौहीन नहीं हो रही, ये तौहीन नहीं है क्या, ये पढ़ने के लिए नहीं था, ये समझने के लिए नहीं था, ये समझने के लिए नहीं था। हमारा बच्चा भी इंग्लिश समझ ले और हमारे बड़े को भी जो है 70 साल से हम नमाज पढ़े हमें ये भी ना पता चले, अलम तर कैफ फअल रब्बुक बि असहाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तदलील वअरसल अलैहिम, अल्लाह भी तो कुछ सुना रहे ना तुम। अब अच्छा वही का इल्म, अब एक आपसे आपके जहन में क्या है जी, क्या वजह क्या बनी है। एक तरफ देखें सब ने कहा था ना वही आला है, अकल का इल्म अदना है, वही का इल्म यकीनी है, ये गैर यकीनी है, तो फिर क्यों नहीं आ रहे इसकी क्या वजह है। बस ये मैं अर्ज करूं अल्लाह वक्त में बरकत दे दे। अब अहम बात बहुत अर्ज करूं, दो वजह हैं। नंबर एक वही के इल्म सिर्फ हमने जबान से कहा वरना दिल इसकी गवाही, यकीन नहीं है हमें वही के इल्म, वही के इल्म पे यकीन नहीं, इसके कामिल होने का यकीन नहीं। जिनको यकीन था उन्होंने बस इसी के जरिए से अपनी दुनिया भी बना ली, आखिरत भी बना ली, आज भी बना रहे। अब मैं चंद वाकयात सहाबा के अर्ज करूं, अब आप देखिए बहुत ही अहम है।